वैसे मैं यहाँ दोस्ती की डिटेक्टिव बन के आई हूँ, जिससे आपको अपने दोस्त की सच्चाई जानने में हेल्प होगी। अमल के लिए कौन सा डिस्क्रिप्शन ज्यादा बेहतर है? 1 कान का कच्चा, 2 दोगला। खुद ने कन्फेस कर दिया कि मैं दोगला। तानिया को अमल के लिए क्या फीलिंग्स? भाई क्यों? भाई क्यों?